नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजीव कुलारी। माय यूट्यूब चैनल कुलारी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज अपन रेलवे के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। जो रेलवे के जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है उनके बारे में है, और जो रेलवे में वैकेंसी निकली है उनमें उनमें से क्वेश्चन आते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत कब हुई? भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत कब हुई? इसका आंसर है 16 अप्रैल 1853 ईस्वी में मुंबई से थाने के बीच, जो कि 34 किलोमीटर की दूरी थी। सेकंड क्वेश्चन, भारत में प्रथम विद्युत रेल की शुरुआत कब हुई? भारत में प्रथम विद्युत रेल की शुरुआत कब हुई? इसका आंसर है 3 फरवरी 1925 को मुंबई से कुर्ला के बीच। 3 फरवरी 1925 को मुंबई से कुर्ला के बीच। बिजली से चलने वाली प्रथम ट्रेन थी डेक्कन क्वीन। बिजली से चलने वाली प्रथम ट्रेन थी डेक्कन क्वीन। भारतीय रेलवे एक्ट कब पारित हुआ? भारतीय रेलवे एक्ट कब पारित हुआ? इसका आंसर 1890 ईस्वी में। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई? भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई? मार्च 1905 ईस्वी में। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? इसका आंसर है 1950 ईस्वी में। भारत में पहली मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई? भारत में पहली मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई? 24 अक्टूबर 1984 ईस्वी को कोलकाता में। भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? इसका आंसर है विवेका एक्सप्रेस, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। इसकी लंबाई है 4216 किलोमीटर रेल मार्ग। प्रथम रेल बजट किसने पेश किया था? प्रथम रेल बजट जॉन मथाई ने 1924-25 में। नेक्स्ट, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? इसका आंसर है उत्तर प्रदेश में है गोरखपुर, 1366.33 मीटर। नेक्स्ट, भारत में सबसे लंबी रेल सुरंग कहाँ पर स्थित है? भारत में सबसे लंबी रेल सुरंग कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर है मंकी हिल से खंडाला, 2100 मीटर। नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कौन सा है? इसका आंसर है मुगल सराय, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कौन सा है? मुगल सराय, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में रेल मार्ग नहीं है? तो आंसर है मेघालय। मेघालय में कोई भी रेल मार्ग नहीं है। नेक्स्ट, भारत में सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? इसका आंसर है शताब्दी एक्सप्रेस, भोपाल से दिल्ली। नेक्स्ट, भारतीय रेल दिवस व रेल सप्ताह कब मनाया जाता है? तो भारतीय रेल दिवस 16 अप्रैल को व रेल सप्ताह 10 से 16 अप्रैल को मनाया जाता है। भारत में प्रथम रेल शताब्दी समारोह कब शुरू हुआ? इसका आंसर है 1953 ईस्वी में। भारतीय रेलवे में कितने जोन, डिवीजन व रेलवे भर्ती बोर्ड है? तो भारतीय रेलवे में 17 जोन है, 67 डिवीजन है व 21 रेलवे भर्ती बोर्ड है। नेक्स्ट, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर है बड़ौदा में। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है न्यू दिल्ली में। रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है? रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है? इसका आंसर है जॉर्ज स्टीफंस को। नेक्स्ट, देश का सबसे पुराना चालू भाप इंजन कौन सा है? देश का सबसे पुराना चालू भाप इंजन, इसका आंसर है फेरिक्विन। नेक्स्ट, रेल दुर्घटना के कारण इस्तीफा देने वाले भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेल चलती है? इसका आंसर है समझौता एक्सप्रेस। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेल चलती है? आंसर है समझौता एक्सप्रेस। भारत और बांग्लादेश के बीच कौन सी रेल चलती है? मैत्री एक्सप्रेस।
भारत और बांग्लादेश के बीच कौन सी रेल चलती है? मैत्री एक्सप्रेस। भारतीय रेलवे का सबसे लंबा रेलवे पुल और सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? सबसे लंबा रेलवे पुल है डेहरी आन सान और रेलवे स्टेशन है सिमलीगुड़ा। भारतीय रेलवे में प्रथम महिला रेलवे ड्राइवर व प्रथम महिला रेलवे डीजल इंजन ड्राइवर कौन थी? इसका आंसर है सुरेखा यादव, प्रथम महिला रेल ड्राइवर। वो प्रथम महिला रेल ड्राइवर डीजल इंजन मुमताज कथावाला। नेक्स्ट, रेल कर्मचारी व रेल यात्री बीमा योजना कब लागू हुई थी? इसका आंसर है रेल कर्मचारी बीमा योजना 1977 में और रेल यात्री बीमा योजना 1994 में लागू हुई थी। नेक्स्ट, कोंकण रेलवे योजना का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वो किन किन राज्यों में कार्यरत है? तो कोंकण रेलवे योजना का मुख्यालय है पणजी में। यह मुंबई, गोवा और कर्नाटक में कार्यरत है। नेक्स्ट, किस रेलवे को ब्लू चिप कहा जाता है? किस रेलवे को ब्लू चिप कहा जाता है? इसका आंसर है दक्षिण पूर्वी रेलवे को। नेक्स्ट, कोंकण रेल परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? कोंकण रेल परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? आंसर है 26 जनवरी 1998 में, जिसकी लंबाई है 760 किलोमीटर और रोहा से मंगलौर तक। नेक्स्ट, देश में सबसे अधिक व सबसे कम लंबाई कौन से रेलवे मार्ग की है? उत्तर रेलवे की लंबाई सबसे अधिक और पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे की लंबाई सबसे कम है। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? आंसर है आसिफ अली। नेक्स्ट, देश की प्रथम महिला रेल मंत्री कौन थी? देश की प्रथम महिला रेल मंत्री ममता बनर्जी। रेलवे सुरक्षा बल का गठन कब हुआ था? रेलवे सुरक्षा बल का गठन कब हुआ था? तो इसका आंसर है 1882 ईस्वी में। राजधानी एक्सप्रेस की शुरुआत कब हुई थी? राजधानी एक्सप्रेस की शुरुआत कब हुई थी? इसका आंसर है 1 मार्च 1969 को दिल्ली व हावड़ा के बीच। देश के सबसे पहले वातानुकूलित रेलगाड़ी कहाँ शुरू हुई थी? देश में सबसे पहले वातानुकूलित रेलगाड़ी कहाँ शुरू हुई थी? इसका आंसर है 1936 ईस्वी में मुंबई व बड़ौदा के बीच। तो ये थे आज की क्वेश्चन जो भारतीय रेलवे के बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट है और रेलवे के एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना। धन्यवाद।